students, welcome to Shri Siddh Vidyapith School. Today we are going to start your English chapter 1, The Selfish Giant. So students, we are going to read the lesson thoroughly. We will be reading a story about a selfish giant. This story is written by Oscar Wilde, an Irish author and poet. Every afternoon, as they were coming from school, the children used to go and play in the giant's garden. हर दोपहर को बच्चे लोग स्कूल से रिटर्न आते वक्त जाइंट्स बोल के एक आदमी था उसके गार्डन में खेलने जाया करते थे. It was a large, lovely garden with soft green grass. वो गार्डन बहुत ही बड़ा और उसके ऊपर एकदम सॉफ्ट सी ग्रास बिछी हुई थी. Here and there over the grass stood beautiful flowers like stars. यहाँ वहाँ वो ग्रास के ऊपर बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स खिले थे जो कि स्टार्स की तरह दिख रहे थे. And there were 12 peach trees that in the springtime broke out into delicate blossoms of pink and pearl. और वहाँ 12 peach trees थे जो स्प्रिंग टाइम में खिलकर फूल बनते थे जो कि पिंक और पर्ल कलर में दिखते थे. और ऑटम एंड इन ऑटम बोर रिच फ्रूट, और ऑटम के समय फ्रूट्स बनते थे. The birds sat on the trees and sang so sweetly that the children used to stop their games in order to listen to them. The birds जो कि पेड़ों पे बैठे रहते थे इतने स्वीटली गाना गाते थे कि बच्चे अपना खेल छोड़कर उस बर्ड्स के गाने सुनने में मगन हो जाते थे. How happy we are here, और कहते थे हम यहाँ कितने खुश हैं. They cried to each other, एक दूसरे को कहते थे. One day the giant came back. He had been to visit his friend the Cornish ogre and stayed with him for 7 years. एक दिन जाइंट वापस आया. वो अपने दोस्त के यहाँ रहने गया था. 7 साल के बाद अपने दोस्त के साथ रहने के बाद वापस आया. जाइंट्स का दोस्त का नाम है कॉर्निश ऑग्रे. When he arrived, he saw the children playing in the garden. What are you doing here? He cried in a very gruff voice, and the children ran away. जब वो वापस आया अपने दोस्त के यहाँ से, वो बच्चे लोग को जैसे वापस आया बच्चे लोग को उसके गार्डन पे खेलते हुए देखा. उसने जोर से चिल्लाकर कहा बच्चे लोग से, क्या कर रहे हो आप लोग यहाँ? उसकी आवाज सुनकर बच्चे लोग भाग गए. वो इतना जायंट था, इतना ह्यूज था, इतना बड़ा इंसान था कि बच्चे लोग उसके आवाज और उससे डरकर भाग गए. My own garden is my own garden, said the giant. Anyone can understand that. और उस बच्चे लोग से जायंट ये कह रहा था, ये मेरा गार्डन है और इसे कोई भी समझ सकता है. And I will allow nobody to play in it but myself. और मैं यहाँ अपने सिवा किसी और को खेलने नहीं दूंगा. So he built a high wall all around it and put up a notice board. उसने क्या किया? उस गार्डन के चारों ओर एक बड़ी सी दीवार खड़ी कर दी और उस पे नोटिस बोर्ड लगा दिया. Trespassers will be prosecuted. मतलब यहाँ एरो गैरो का आना मना है. He was a very selfish giant. वो बहुत ही सेल्फिश था. उसे अपने सिवा दूसरों की कुछ पड़ी ही नहीं थी. The poor children had now nowhere to play. They tried to play on the road, but the road was very dusty and full of hard stones, and they did not like it. The poor children, अभी उस बेचारे बच्चे लोग के पास कोई जगह नहीं थी खेलने के लिए. उन लोगों ने रोड के ऊपर खेलने की कोशिश की, लेकिन रोड के ऊपर इतनी धूल और इतने बड़े बड़े पत्थर थे और उन्हें इतनी बड़ी बड़ी पत्थरें थे और इतनी डस्ट थी, इतनी गंदगी थी कि वो खेल ही नहीं पाते थे और उन्हें एकदम पसंद नहीं था.
They used to wander round the high wall when their lessons were over and talk about a beautiful garden inside. और उन्हें कहीं खेलने की जगह ना मिलने की वजह से वो यहाँ वहाँ घूमते थे। वो उस दीवार के चारों ओर ऐसे भटकते थे क्योंकि उन्हें वो गार्डन इतनी पसंद थी कि उन्हें और कहीं खेलना पसंद ही नहीं आ रहा था। How happy we were there, they said to each other. वो अपने एक दूसरे से कह रहे थे हम लोग कितने खुश थे उस गार्डन में खेल। Then the spring came and all over the country there were little blossoms and little birds. Only in the garden of the selfish giant it was still winter. स्प्रिंग का मौसम आ गया था। पूरे कंट्री में पेड़ों पर छोटे छोटे फूल आ गए थे और बर्ड्स भी गाने लग गए थे। लेकिन सेल्फिश जायंट के गार्डन में अभी भी विंटर का मौसम ही चल रहा था। The birds did not care to sing in it as there were no children. और बर्ड्स को तो गाने की इच्छा ही नहीं हो रही थी क्योंकि वहाँ बच्चे खेलने आ ही नहीं रहे थे। And trees forgot to blossom. और trees तो खिलना ही भूल गए। Once a beautiful flower put its head out from the grass, but when it saw the notice board on it, was so sorry for the children that it slipped back into the ground again. एक बार ग्रास से एक फ्लावर बाहर निकलकर फिर जब उसने देखा नोटिस बोर्ड पर लिखा था कि यहाँ एरो गैरो का आना मना है, उस फूल को बहुत ही बुरा लगा। उस चिल्ड्रन के बारे में सोचकर, उस बच्चों के बारे में सोचकर उसने फिर दुखी होकर वापस घास के अंदर चला गया और वो ग्राउंड के अंदर चला गया और वो सो गया। The only people who were pleased were the snow and the frost. The only people वहाँ जो जायंट्स के गार्डन में जो थे वो थे स्नो और फ्रॉस्ट। Spring has forgotten this garden, they cried. स्प्रिंग तो आना बंद ही कर दिया सेल्फिश जायंट के गार्डन में। So we will live here all the year round. तो अब स्नो और फ्रॉस्ट ये तय कर लिए थे कि अब तो हमारा ही रहना है यहाँ क्योंकि स्प्रिंग तो और आएगा ही नहीं। The snow covered up the grass with her great white cloak and the frost painted all the trees silver. Snow अपने white चादर की तरह पूरा चादर की तरह पूरा बिछ गया था ग्रास के ऊपर। वो एरिया पूरा एक वाइट सफ़ेद कोट के तरह हो गया था जो कि पूरा ग्रास को ढक दिया था और फ्रॉस्ट पूरे ट्रीज के ऊपर सिल्वर कोटिंग दे दी थी। Then they invited the north wind to stay with them and he came. फिर स्नो और फ्रॉस्ट ने नॉर्थ विंड को बुलाया और वो आया। He was wrapped in furs and he rode all day about the garden. और he was wrapped in furs and he rode all day about the garden and blew the chimney pots down. और वो नॉर्थ विंड की हवा इतनी जोर थी कि वो इतना जोर से हवा होता था कि चिमनी पॉट्स भी बुझ जाते थे। This is a delightful spot, he said. We must ask the hail on a visit. अब स्नो और फ्रॉस्ट ये सोच रहे थे अब ये तो कितनी अच्छा हो गया है, अब हम हेल को भी बुला लेते हैं। So the hail came. Every day for 3 hours he rattled on the roof of the castle till he broke most of the slates. और हेल हर दिन 3 घंटे के लिए वो रूफ के ऊपर बर्फ पड़ती थी और आधा से ज़्यादा रूफ को तोड़ दिया था हेल स्टॉर्म से। बड़ी बड़ी पत्थर जब बारिश होती है तो ऊपर से गिरती है, तो उसने हेल्स होकर पूरा रूफ तोड़ दिया था। And then he ran round and round the garden as fast as he could go. He was dressed in grey and his breath was like ice. और he ran around the garden as fast as he could go. He was dressed in grey and his breath was like ice.
cannot understand why the spring is so late in coming, said the selfish giant as he sat at the window and looked out at his cold white garden. अब सेल्फिश जायंट ये सोच रहा है कि मेरे गार्डन में अभी तक स्प्रिंग का मौसम क्यों नहीं है, अभी तक ये स्नो ही क्यों पड़ रही है मेरे गार्डन में, ये पूरा गार्डन वाइट हो चुका है। आई होप देयर विल बी अ चेंज इन द वेदर। तो ये सोच रहा था चलो देखता हूँ अब शायद स्प्रिंग आ जाए और मेरे गार्डन में थोड़ा वेदर चेंज हो जाए। बट द स्प्रिंग नेवर केम नॉट द समर, पर उसके गार्डन में ना ही स्प्रिंग का मौसम आया ना ही समर का मौसम। द ऑटम गेव golden fruit to every garden, but to the giant's garden she gave none. Autumn season हर कंट्री के हर गार्डन हर ट्रीज को एक गोल्डन फ्रूट दी, पर जायंट्स के गार्डन में जितने पीच ट्रीज थे उनमें एक भी फूल या फ्रूट नहीं आया। He is too selfish, she said. ऑटम सीजन ने कहा जायंट बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश है, मुझे नहीं आना है उसके गार्डन में। सो इट वॉज ऑलवेज विंटर देयर एंड द नॉर्थ विंड, और वहाँ हमेशा विंटर का मौसम ही रहता था और नॉर्थ विंड ही रहती थी, और वही बारिश हवा और पत्थर बर्फ गिरते थे उसके गार्डन में और पूरी तरह से स्नो गार्डन को ढक दिया था पूरे वाइट चादर की तरह। And the snow danced about through the trees. खाली स्नो पेड़ों पर गिरकर उन लोग मस्ती करते थे, पर ना ही स्प्रिंग ना ही समर उसके गार्डन में कभी आया। One morning the giant was lying awake in bed when he heard some lovely music. एक सुबह जायंट अपने बेड पे लेटा हुआ था जब उसे एक मधुर सी धुन, एक स्वीट सी म्यूजिक उसे सुनाई पड़ी। It sounded so sweet to his ears that he thought it must be the king's musician passing by. वो म्यूजिक इतनी स्वीट थी, उसके कानों में इतनी स्वीट आवाज़ सुनाई पड़ी। उसने सोचा कि उस कंट्री के किंग के म्यूजिशियंस बजाकर जा रहे थे। It was really only a little linnet singing outside his window. पर नहीं, वो एक छोटी सी बर्ड थी जो उसके विंडो के बाहर गा रही थी। But it was so long since he had heard a bird sing in his garden that it seemed to him to be the most beautiful music in the world. इतने साल हो गए, इतना लॉन्ग टाइम हो गया, जायंट ने किसी बर्ड को गाते हुए नहीं सुना उसके गार्डन में। इतने साल हो गए, कोई म्यूजिक सुनाई नहीं दी उसके गार्डन में, और जायंट को ये म्यूजिक सुनकर उसे बहुत अच्छा लगा। इतने सालों बाद उसे एक मधुर सी स्वीट सी सॉन्ग सुनने को मिली उसके गार्डन में। Then the hail stopped dancing over his head. फिर Then the hail stopped dancing over his head. फिर बर्फ पड़ने बंद हो गए। The north wind ceased roaring and delicious perfume came to him through the open casement. बारिश से बर्फ पड़ना बंद हो गई, हवा चली गई और उसे भीनी भीनी खुशबू, एकदम सॉफ्ट स्वीट सी खुशबू उसे जायंट को आ रही थी। I believe the spring has come at last, said the giant, and he jumped out of bed and looked out. अब उसे विश्वास हो गया कि स्प्रिंग आखिरकार आ ही गया उसके गार्डन में। उसने तुरंत अपने बेड से कूदकर बाहर देखा। So students, I have completed half of the chapter in this video. I am going to start the next part of this chapter in video 2. So students, if you have any doubts till now, you can ask me. I am going to clear out that in the next video.